मेरे जीवन के चलो कैसे आप सब आप देख रहे हो बूम रॉक स्टार। तो आगे का लोग मैं बात नहीं करूँगा भाई। जैसे मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ हमारे यहाँ पे ग्रेट डेन है। फिर मेरे को अभी दिखा खुला घूम रहा है भाई किधर झपकना पड़ेगा इसके ऊपर। खुला घूम रहा है यही तो था, कहाँ चल गया। चलो दिखाओ, आएगा तो दिखाता हूँ। भाई वो अंदर चला गया, पता नहीं कहाँ गया, दिख नहीं रहा। पता नहीं किसकी लगने लगी बात है, कोई बच्चा हुआ बंदा। ये बोलते ग्रेडियंट तो बहुत खतरनाक होता है। आएगा ना तो मैं बताता हूँ आपको। आवाज़ क्या तो दूसरे साइड पे आ गया, बस ऑपोजिट साइड पे। हमारे यहाँ पे गार्डन है लाल मैदान करके, उसके अंदर गया अभी। आएगा तो बाद में बताता हूँ। वो तो भाई ये रहा, देखो पीछे खड़ा है और वो जा रहा है मोबाइल तो। वो भाई आ गया वो अपने गार्ड के साथ घूम रहा है, देखो ठीक है भाई। ये रहा नीचे, उनको दिखाऊंगा भाई, दिख रहा होगा तो देखो। जैसे एम्बुलेंस की आवाज़ आई, देखो कैसे पीछे देखने लग गया। उसको बुलाओगे ना वीर, देखने लग जाएगा। देखो वीर, देखा पीछे मुड़ के देखा उसने, मेरे को देख लिया भाई। भागो भागो भाई, मैंने बोला वीर हो, पीछे देखने लग गया। मेरे को दिखाऊंगा आपको मैं। वो खड़ा सामने भाई। आगे की वीडियो में बाद में ब्लॉग कंटिन्यू करूँगा। अब चला गया वो अंदर। जैसे आपने टीजर तो पढ़ा था कि आज हम दिखाएंगे आपको अपना कौन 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 भाई वीर शेट्टी। ये सामने हमारा, मैंने बताया था पहले वाली वीडियो में कि जे शेट्टी हमारे यहाँ पे स्कूल है। वो है ना डॉगी, बहुत खतरनाक है बहुत। उनके पास पहले एक और था सोनू शेट्टी, पता नहीं। ये है ग्रेट डेन, इसका नाम है वीर शेट्टी। स्कूल का नाम है जे शेट्टी इंटरनेशनल स्कूल। तो भाई आज की वीडियो बस इतनी थी। आगे का ब्लॉग कंटिन्यू में करूँगा बाद में। ओए रुक भाई, जैसे कि आप बोलते हो कि भाई आपके फॉलोअर नहीं बढ़े, फॉलोअर नहीं कुछ नहीं भाई। सब्सक्राइब नहीं करोगे ना, अभी मेरे को 1000 के ऊपर है फॉलोअर्स, तो भी मेरे को सब्सक्राइबर्स जो पहले वीडियो देख रहे हैं उनको जाके क्या करना है, सब्सक्राइब करना है। ये लाल वाला बटन है नीचे, हाँ ये यहाँ पे आ गया होगा नीचे की तरफ। वहाँ पे बेल आइकन भी है, उसको भी दबाओ। सब्सक्राइब जरूर करो यार। बेल आइकन इसलिए दबाओ तो आपको जो भी पहले वीडियो डालूंगा ना वो पहले आपको आ जाएगी, बताएगी देखो भाई की वीडियो आ रही है, देख लेते हैं कैसे। चलो भाई, अगली बार जब बाहर निकलेगा ना तो अच्छी सी वीडियो बनाऊंगा, पूरा दिखाऊंगा कैसा दिखता है, कैसे हाइट है इसकी, क्या वेट है इसका, बनाऊंगा दिखेगा भाई। देखो भाई ने नई वॉच ली भाई, ये V24 कलेक्शन करके है भाई, बहुत अच्छी वॉच है, स्टाइलिश। मेरे को तो लगा था पंगा बह गया, क्योंकि वो उसने मेरे तरफ ऐसे मुड़ गया, जैसे ही मैंने बोला अभी वो पीछे मुड़ के देखने लग गया। बोलता है इसने कैसे, उसने बुला लिया मेरे को भाई। वो तो डॉगी है, उसको समझ नहीं आया कि इसने बुलाया, पर उसके जो उसको खींच के लेके जाना था उसको पता चल गया मैंने बुलाया। अब दिख तो भाई, अगर वापस दिखेगा ना जरूर बुलाऊंगा। चलो बाय बाय गाइस, और सब्सक्राइब कर देना पक्के।